काहे को मुंह लटका के बैठे ले हो? अरे का बोले भाई, चलो तुमको फ्लैशबैक में लेके चलते हैं, तब समझ से पहले की काम। ए पुलिस वालों, ए पुलिस पुलिस तो पूरी भाषा का यूज करते हैं पुलिस पुलिस। देखिए उसके बाद में क्या होता है। ए पुलिस वालों, क्यों क्यों ये कर रहे हो ये तमाशा? योगी जी ने अखिलेश को मिलाया फोन और उनसे पूछा, काहो मंगरू अब क्या करबा? अखिलेश ने बताया कुछ नहीं, बस वही ले लो पुदीना, ले लो पुदीना, ले लो पुदीना।